तो गाइस आजकल इंस्टाग्राम पे साउंड्स का ऐसा यूज हो रहा है जैसे कि बंदर को अदरक की चाय दी जा रही हो, लेकिन बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। किसी से मुकाबला करने के लिए ब्रांड मायने नहीं रखता, दम होना चाहिए। जो मुझ में ठूस ठूस के भरा है, देखेगा। अरे भैया वो तो तुम्हारे जबरदस्त फिगर को देख के पता ही चल रहा है कि कितना दम ठूस ठूस के भरा हुआ है, बल्कि और दम तो ठूसने की जगह भी नहीं बची। और गाइस अगर भाई को पतंग उड़ाने को दे दी जाए तो पतंग बाद में उड़ेगी, पहले भाई चरखी के साथ हवा में उड़ता हुआ दिखाई देगा।